जोहार जी माँ समले मोर आउटे नुआ ब्लॉग के आउ आज मुई देखाबी कि तुमको हमर घरे मोस्ट एक्सपेंसिव चीज काना अच्छे आउ तार भीतर से केते पुरना आए आउ तार काना ये सब की जानवा वीडियो रख के गाइस चलो एखन भीतर के देखमा क्या क्या जिनिस अच्छे हमर घर भीतर देखमा आउ सेटा मोस्ट एक्सपेंसिव जिनिस हेबार कथा आउ दामकिया जिनिस टिके हेबार कथा बहुत पुरना ओल्ड टाइप रो। तो गाइस भीतर बहुत जोर अंधार अच्छे बॉल चलिए बोले टेणे तो गाइस इटा देखते हमर बेडरूम आउ चलो देखमा क्या क्या अच्छी एते तो किसी महंगा जिनिस जना नहीं पड़वा रही गाइस बहुत देर है खोजी खोजी लेकिन एंता गोटे किसी जिनिस न पाए जेनटा कि बहुत पुराना जिनिस लेके तो फाइनली गाइस मुई बहुत देर खोजला पर पाई गोटे जिनिस देख टेण टेण तो गाइस इटा देखी नहीं जानी पारथु इटा तो गाइस इटा गोटे मोस्ट एक्सपेंसिव जिनिस है जेनटा कि पूरा इटा तुम्हें जानवर पूरा घबराई जो आउ इटा 1991 साल रो है। तो गाइस इटा गोटे इलेक्ट्रॉनिक कीबोर्ड है जेनटा कि इटा बजा भी ऐसी लेकिन देखू तो इटा पर केनता केवरोट जे पर अंधु उंधा हेगला न पूरा बहुत पुराना है। तो गाइस इटा के हमें चलावार की कोशिश करमा मुई तो केबे हमर घरे नहीं देखी थे जे आज का देखली इटा। तो गाइस इटा के जदी चलावार लगी हेले हमको स्पीकर दरकार पड़वा तो तो गाइस इटा देखो तो स्पीकर आनी आली एखन में इटा भी घर भीतर ही थिला मी पाई गली इटा आउ देखमा इतार से कनेक्ट करी देखमा हबा कि नहीं हबा जी। तो गाइस बहुत मेहनत करी ना देखु छ कि हो पूरा तापर इटा लगेलु आय ना देखि इटा लगे देली एखन स्पीकरटा बाकी चलवा कि नहीं चले चलो देखमा। तो गाइस बाकी लेकिन गुटे कथा मोर तो इटा चलावार के बहुत डर लगुच कहीं जो लाइन द्वारा चलाबी तो किसी सर्ट सुटा होगला महा मुश्किल है घर लोग पिटी देवे हो। तो गाइस फिर भी किसी कथा नहीं चलो ट्रायल कर देखमा केनता है बाजी। तो गाइस जहाँ लगुच सर्ट होगला केनता हो महा मुश्किल है पूरा। तो गाइस जहाँ लगुच इटा बेसी दिन रही ना पूरा खराब हो मोर तो पूरा क्या कह डरे पूरा हालत खराब होगला इटा तो गला तापरे गाइस मुई फैन तापरे खोजला परे किछि मते गोटे जिनिस मिलिछि देखो टेन टेन। तो गाइस इटा भी बहुत पुराना जिनिस है इटा आउ आजकल एंता रन कारी पाखे बोधे नहीं थिवा लेकिन इटा आगो का इटा ही यूज करथिले पूरा। गाइस जदी वीडियोटा भल लागता जेनता आले लाइक और सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू दोस्तों।